बढ़िया ट्री। अभी मैं वेट करने ला रहा हूँ स्कूटी आने वाली है, फिर मैं जाने लग रहा सीक्रेट वाटरफॉल नहाने। आगे जाके फिर आऊँगा था 100 रुपये हैं मानो 10 लगन लग रही है। 100 रुपये कंडीशन थे देख सको थोड़ा सो इन्ना मुकरी सही है ना सही को नहीं कोई दुख दर्द पीड़ा है कोई जिकी व्याधि करने लग रही है बताने को लग रही है दिक्कत क्या है तो तंग हो रही है हमारे साथ आगे। तो अभी मैं चल के मजाक की सोबत है मजाक कराता हूँ तुम की कोने उड़ो थोड़ा सा थक गया बस सफर के अंदर। तो अभी मैं जाना है सीक्रेट वाटरफॉल जाके था मैं दिखाऊंगा। तो मैं स्कूटी ने टिकन लग रहा कितनी देर में स्कूटी आवे देखो स्कूटी काम थे मैं तो निकल से थोड़ी देर में। तो अभी हमारी स्कूटी आ चुकी है मैं जान लग रहा स्कूटी का नहीं आ गया बस। और वो देखो वो है बांस बम्बू ट्री देख लो बम्बू ट्री सो है वो हमारा होटल है इन्हें में रुकेड़ा नीरज जी ने स्कूटी आ चुकी है। सौ रुपये की तू ना आगे स्कूटी एक बार मैं थोड़ी वीडियो भी बना ला रहा हूँ क्योंकि रेंट के ऊपर कभी भी स्कूटी लो तो वीडियो वगैरह बना ले करो बाद में कोई इशू ना हो खतर। एक आए ब्लैक कलर की आ गई मैं स्कूटी चलाऊंगा ये वाली और जीजू चलाएंगे वो वाली स्कूटी। तो हम लोग जा रहे हैं सीक्रेट वाटरफॉल वहाँ पे जाके अपना आप लोग जाएंगे सीक्रेट वाटरफॉल को। चाबी की ना भी आएंगी ए भाई जी का स्कूटर ले आके दिया मैंने। तो अभी हम लोग जा रहे हैं सीक्रेट वाटरफॉल। अभी हम लोग डलवा रहे हैं फ्यूल तो इनके अंदर फ्यूल नहीं होता है तो टैंक हमने फुल करवा लिए हैं दोनों स्कूटियों के। इसका भी फुल करवा लिया उसका भी फुल करवा रहे हैं। और यहाँ पे पेट्रोल है 93 रुपये लीटर। तो पेट्रोल अच्छा है यहाँ सस्ता है। बागड़ी हिंदी मिक्स बनाऊँगा अगर हिंदी में बनाना है तो भी बता दीजिए अगर बागड़ी में बनाना है तो भी बता दीजिए मन मिक्स बढ़िया लगा कौन रुका सर भाई ये मैंने इसलिए किया है क्योंकि अगर आप पहाड़ों में हो तो स्कूटी के पीछे वाले ब्रेक को हमेशा टाइट रखें और ज़्यादा पीछे वाले ब्रेक का यूज़ करें नहीं तो स्कूटी ज़्यादा स्लिप होने के चांस रहते हैं। तो चलते हैं।
तो अभी हम लोग रुके हैं नीर वाटरफॉल के यहाँ पे। ये टिकट विंडो है, यहाँ से टिकट लेनी पड़ती है तभी आगे जाने देते हैं। अगर यहाँ से टिकट ना लो तो ये आगे नहीं जाने देते। यहाँ पे बैठे रहते हैं जो आपको रोक के, जैसे 30 रुपये पर पर्सन, और फॉरेनर के लिए जैसे बाहर से जो लगाते हैं उनके लिए 50 रुपये टिकट के चार्जेस हैं यहाँ से। और अभी हम लोग 30 रुपये के 4 टिकटें खरीदेंगे तो अभी जाएंगे ऊपर। और ये है थोड़ा व्यू, अभी काफ़ी मतलब व्यू नहीं है, गर्म है, कोई धूप नहीं है, कोई कुछ नहीं है। शाम के लगभग 7 बज रहे हैं। चलते हैं अभी आगे। ये टिकट लेके आ गया ले निर्मल, बात कर लो पहला। तो चलते हैं हम लोग आगे। यहाँ से टिकट लेनी पड़ती है फिर ये आगे जाने देते हैं, नहीं तो ये नीर वाटरफॉल में आगे जाने नहीं देते हैं। तो जब कभी आप लोग कोई आए हुए उनको तो पता है, और जो नहीं आए हुए उनको मैं बता दूँ यहाँ से टिकट ले लें और आगे का सफ़र एंजॉय करें। रास्ता ये काफ़ी पथरीला है, ऊपर खापड़ है, चढ़ाई काफ़ी है। ये नीचे दिखा, नीचे ये खाई टाइप काफ़ी ऊंचे पहाड़ है। अभी तो बहुत ऊपर चढ़ना है अपने को, तो वीडियो में बने रहे, हम दिखाते हैं आपको आगे का सीन। तो स्कूटरी के जागाने को तैयार हो रखे हैं क्योंकि ऊंचाई बहुत खड़ी चढ़ाई है ये। हाँ, हम दोनों एक जैसे बैठे हैं स्कूटरी पे। स्कूटरी पे हम लोग अरे कोई नहीं कंफर्म करना चाहिए भाई। क्या क्या वाटर नीचे चढ़ाई है, नीचे देख, नीचे तो देखी हुई ना कोई। अगर कोई स्कूटरी वगैरह लेके हम नीचे ना देख लिए, स्कूटरी बाद में चले, नीचे पहले चालू है। तो गाइस हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं। ये लोग आधे उगाड़े आ रहे हैं ना, ये नहा के आ रहे हैं उसमें। और पानी इतना ठंडा है यहाँ नीर वाटरफॉल का, क्या ही बताना, पर मज़ा बहुत आता है नहाने का यहाँ पे। तो गाइस मैं कूद गया, मैं पार्किंग में लगा दिया स्कूटरी, आगे डेस्टिनेशन आ गई है। मन मेरी पार्किंग दे दो भाई यार, आ तो गलत बात है, मेरी पार्किंग। ये साहिल भैया हेलमेट रख रहे हैं। तो अभी मैं ऊपर जाके वीडियो बनाऊंगा। अपनी कोई टेंशन की बात नहीं। तंगू बना फोन ने सही राज। हाँ यहाँ तो ये टेढ़ो मेढ़ो कर ले है, दिखा बंदे। तो ये यहाँ पे ऊपर से नीर वाटरफॉल से ये पानी आ रहा है सारा, और इतनी ठंडी हवा आ रही है यहाँ पे, क्या ही कहने। हर हर महादेव। बस और भी होता है बाज गयो बेटी को बाप, चलो आप ही चला। तो दोस्तों चलते हैं वाटरफॉल, नीर वाटरफॉल। अभी पहुँच तो चुके हैं हम डेस्टिनेशन पे। पार्किंग में लगाने के बाद में थोड़ा सा चलना पड़ता है ऊपर, और ऊपर जाने के बाद में थोड़ा मतलब आपको व्यू दिखाऊंगा नहाने धोने का क्या सीन है यहाँ पे। आज क्यों आ गया ये हटिया जी टिकट चेक हुआ। हाँ कभी पाछो बुला लियो मैंने का टिकट दो। चलिए टिकट होगी कंफर्म, चलते हैं आगे। जीजू आ जाओ, छोड़ दो एक बार। तो ये पहुंच गए अपने नीर वाटरफॉल। ये लोग नहा रहे हैं। तो अभी हम लोग पहुंच चुके हैं। हम लोग थोड़ी देर में नहाएंगे यहाँ पे, और फिर बताते हैं आपको। यहाँ का पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है। नहानू पहला के इधर रेस्ट कर लिया, फिर नहा जाके पसीनों सुखा लिया, पसीनों आ रखे हो। तो पसीनों अगर राइड हुआ है तो ये ठंडा पानी में ना पड़ी हो, गड़ो ख़राब हो जाएगा और गर्म सर्द हो जाएगी।
तो भी वाटरफॉल ऊपर एक वाटरफॉल और है, मैं बढ़ आ गया पर बीड़ी थोड़ी चढ़ाई बहुत औखी है भाई, थक गया यार मैं तो आज। गहरो एकला को ना आप उधर तेज पानी डूंगो हुआ है, गहरो है पानी है। अड़को लोग ना हमको लग रहा बड़ा बढ़िया है नहीं वीडियो को नहीं, फिर वीडियो ना के मजा होगा। तो ये तो लगता है अच्छा है, एक वाटरफॉल और है तो मैं थोड़ी देर रखना आऊँगा, फिर देखो नीचे जाऊँगा, फिर वापस नीचे जाऊँ उस वहाँ से। पहली बात और नान को आ रहे हो कोई कुदरती पानी गहरा वगैरह हुआ तो कोई दिक्कत हो जाए। थोड़ी रात होगी मैंने बस पान अभी मैं झरना का पकड़ बोए बैठे हाँ, पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है। आ जाओ तो मेरा लग रहा नीर वाटरफॉल में आ जाओ यारो। तो सौरभ नान को लग रहे हो वो बिना बंदर बड़े बैठे जीजो सौरभ नान को लग रहे हो, मैं भी कहना रहा नाले नाले वो आन को लग रहे हो, तो मैं अब थोड़ा फोर्स करके देखने की कोशिश करने लग रहा हूँ। मैं एक दो बार बस और थोड़ी सी चुपी मार लियो। ले निर्मल फोन दे आगे जीजू नीरज जी फोन दे दे, वाटरिंग चेक कर ली। नाइट में वाटरफॉल का एंजॉय लेते हैं। ओ सर नहाना चाहिए। तो अभी मैं रवानगी ले ली वापस रास्ते के अंदर। तो अभी जहाँ आ रहा मैं अभी पूरा फिक्स तो नहीं, या तो मैं होटल जाऊँगा या मैं कुछ खाना जाना आ रहा अभी। तो अब थक गया मैं, नहा के काफ़ी देर होगी मैं झरने के अंदर नहाता ना। वीडियो वगैरह कोई साफ बनने को लग रही थी मैं नहाता की कोई वीडियो खास बनाई को नहीं, तो मैं नहा लिया बढ़िया। तो पानी के अंदर नहाने की वजह में थोड़ा तेल आ गया शरीर के अंदर की बॉडी थक रही है। अभी मैं जाना वापस जाके और इन्हें बेटी का वापस ओ इन्हें मूत करने लग रही है। देखते रहिए, देखिए इस शख्स को जो किस चीज का पेड़ है, पता नहीं किस चीज के पेड़ के नीचे पेशाब कर रहा था। पकड़ी गई बदोबदी बदोबदी। ओए राम ओए स्लो स्लो। हाय हाय धीरे से गए भाई, मैं गड्ढो की तो पड़ो ताड़ियो तो नहीं हो पर तू मेरे ऊपर ना चढ़, थोड़ा पीछे हो गए बैठ ले, मैं नीचे पड़ने तैयार हो रहा हूँ। गाइस मैं थाना भी कोई चीज़ दिखाना हूँ, मैं रास्ते के अंदर रुक गया, थाना में कोई चीज़ दिखाऊँ। और आ देखो ऋषिकेश नाइट व्यू। ये है ऋषिकेश का व्यू। तो अपने चलते हैं अगले डेस्टिनेशन की तरफ। ये देखो सारे मूवमेंट्स को अपने अपने कैमरे में रिकॉर्ड कर रहे हैं। और अब हम लोग जा रहे हैं वापस अपनी जर्नी कंटिन्यू करने। ले भाई कैमरा मैन फ़ोन पकड़ ले। तेरे इन्हें साधन आने लग रहा है, आ रोड है, इन्हें नीचे गंगा मैया है और इन्हें ऋषिकेश है। हर हर गंगे वो दोनों ही गाल कवर हो रहा। तो गाइस अब हम लोग जा रहे हैं दोस्तों अब हम लोग जा रहे हैं यहाँ से आगे की डेस्टिनेशन पे। देखते हैं रात को ऋषिकेश ही घूमेंगे
तो अभी थक तो चुके हैं और ये हेलमेट पूरे नहीं आ रहे हमें। छोटे छोटे हेलमेट है मिंटकने से। चलते हैं। चलते हैं। दोस्तों अगर आप लोग पहाड़ों में आए तो ज़्यादा से ज़्यादा 4 व्हीलर को अवॉइड करें और 2 व्हीलर पे ज़्यादा बिलीव करें, क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा लगता है। तो स्कूटी वगैरह बाइक वगैरह तो आराम से निकल जाती है यहाँ से। सभी को मेरा यही सजेशन है कि जब भी आप लोग यहाँ हो या तो 2 व्हीलर पे आओ या कुछ बस वगैरह कर लो, नहीं तो गाड़ी वगैरह में परेशान होते हैं सारी। बाकी तो यहाँ पे बस ये है कि 2 व्हीलर सबसे बेस्ट है। और ज़्यादातर ये स्कूटी है जो अगर किसी को ड्राइव करनी आती है तो भाई स्कूटी से बेस्ट यहाँ पे कुछ नहीं है। ऑटोमेटिक है, गियर वगैरह बदलना है तो यहाँ पे गियर वगैरह बदलना पड़ता नहीं है, तो उसकी वजह से मेरे को ये सबसे बढ़िया लगता है सिस्टम। और स्कूटी में यहाँ पे पहाड़ों में काफ़ी जान होती है, चढ़ाई आराम से कर जाती है, कोई परेशानी नहीं आती, ना ही कोई इसमें पावर प्रॉब्लम, सबसे बेस्ट है। तो अभी हम लोग काफ़ी बड़ा है ये तो ट्रैफिक जैम, बहुत मोटी साधना की लेन लाग गई है, बहुत ही मोटी साधना की लेन है। वो यारो पासा कर लो, इन करके यहाँ करके हूँ बेटी बात तू गाड़ ले बापू, सॉरी पापा जी है जय श्री माता। आंखों में ऐसा डाला गजरे ने ले ली मेरी जान, हाय मैं हूँ तेरे कुर्बान, गजरा मोहब्बत वाला। यहाँ पे शो चलते रहते हैं, मतलब फॉरेनर वगैरह के लिए, टूरिस्ट वगैरह के लिए। आगा आ गया बोलने के रूम तो आगा आ गया। अभी मैं कुछ खान पीन खातर रुक गया, जब ऑर्डर करे हुआ कुछ ऑर्डर आना हुआ है तो कुछ खा पी के फिर बाजार अंडा का रात ने अब आया तो कुछ कई दिन मस्ती मार ले, इन्हें घूम लिया फिर लिया। अभी थोड़ा इन्हें और कोई जगह जाके आना, घूम के आना मंदिर में, तो रात में घूमा कई दिन। फोन होने वाला डिस्चार्ज तो आगे वीडियो बनाए ना बनाए बातें देख लियो, कोशिश करूँगा फोन चार्ज करने की, तो आगे ही वीडियो बनावा बना रही है वो लोग में। इतना खानों पीनों की कर लिया हेलमेट की वजह यहाँ पसीना पसीना एक कट्टी आ गए, लेकिन रोड में हेलमेट यूज़ करने नजीक होने के प्लंटी लगाना पड़ा है। ये करें 12 बजे तक है, मैं काम करके जाऊँगा 4-5 बजे से 6-7 बजे से आ जाएगा वापस। छुट्टी है ले तो सारा अपना ये स्कूटी पर जाऊँ जैसे लोग अपनी ऑर्डर जाम ला रहे हैं। तो चटपटा चाप आ गया है, चटपटा चाप ऑर्डर कर। मसूरी के डावे चटपटा सा बहुत ही ज़्यादा चटपटा है, बहुत ज़्यादा स्पाइसी है बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है।
इन्हें हमारी फ्लाई पनीर आ चुकी है, मेरे साथ चटनी है। चलिए और लिया दिखाइए थाली। तो अभी मैं आ गया ऊपर वापस, तो थोड़ी देर में करना रेस्ट। ठीक है, जब मैं ऊपर जाके आगे और निर्मल नहाना रहे वापस, इन्हें नीरज जी सत्य है वो बिना फोन चला हुआ। तो मैं थोड़ी देर रेस्ट करना, फिर बाद में बारह उसी और देखा थोड़ी देर फोन चार्ज करे, बेचारा डिस्चार्ज हो गया तो क्या बेचारा से नहीं और ना गया। अब मैं नीचे से निकल गया है बोलना।